मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं ये जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। मूवीज में जो हॉर्स की भागने की आवाज होती है वो उसकी असली आवाज नहीं होती है, उन्हें तो पत्थरों को जमीन पर मारकर निकाला जाता है। आपने माइनक्राफ्ट गेम तो जरूर खेला होगा और उस गेम में चलने की ये आवाज तो जरूर सुनी होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चलने की आवाज कुछ इस तरह बनाई जाती है। दोस्तों, आपने मूवीज में डायनासोर की आवाज तो जरूर सुनी होगी जो कि बहुत ज्यादा डरावनी लगती है, लेकिन क्या आपको पता है कि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायन की आवाज और चीते की आवाज और भी बहुत सारे जानवर की आवाज को मर्ज कर देते हैं।